सो हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो हाथ में ग्लास देके समझ गए हो कि हम लोग फिलहाल चाय पी रहे हैं। टाइमिंग हो गई 6:25। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। पापा विंडो खोल दी है, अच्छी हवा आ रही। मेरा झाड़ू पोछा हो गया है, बस मैं थोड़ा इधर होता है पोछा लगाना। एंड मम्मी देखिए हमारी रिमोट लेके सॉन्ग लगा रखे हैं। सो आप लोगों ने अपने टीवी के वॉल्यूम भी तेज़ करके देख लिए हैं एंड एयरफोन भी चेक करके देख लिए होंगे एंड अपना मोबाइल का वॉल्यूम भी बढ़ा के देख लिया होगा। सो आप लोग को लग रहा होगा कि मैं एक्चुअली बोल रही हूँ और आप लोग को वॉइस नहीं आ रही है। तो बिल्कुल डरिए मत, ना आपका मोबाइल फ़ोन ख़राब हुआ है ना आपका एयरफोन ख़राब हुआ है। एक्चुअली मैं खुद ही नहीं बोल रही हूँ। बहुत तेज हो रहा है। जैसे कि आप लोग को पता है कि मैं बोलती बहुत हूँ एंड दिन में कंटिन्यू बोलती रहती हूँ, कैमरे के आगे चप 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 करती रहती हूँ। हाँ, मैं बोलती तो वैसे बहुत ही हूँ, मुझे मैं वैसे ही बोलती हूँ। और अब तो ब्लॉगिंग कर रही हूँ तो मुझे ऑब्वियसली बोलना पड़ेगा। एक ब्लॉगर को दिन भर बोलना ही पड़ता है, चाहे उसकी बकवास कोई सुने चाहे ना सुने, पर उसको कैमरे का तपड़ बोलना ही पड़ता है। एंड अगर बोलेगा नहीं तो वो एक्सप्लेन कैसे करेगा कि वो क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है। एंड बिना बोले हम कोई एक्सप्लेन जल्दी नहीं कर सकते हैं। तो आज मैंने खुद से अपना चैलेंज लिया कि आज मैं ब्लॉगिंग करूंगी, बट मैं ब्लॉगिंग करूँगी बिना बोले हुए, अपने मुंह पे लगाम लगा के हुए। एंड तो देखते हैं, आजकल लोग बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, फ़नी भी होगा एंड इंटरेस्टिंग भी होगा एंड शायद मुझे ये भी मिल सकता है बिकॉज। तो देखते हैं, शायद आप लोगों ने कभी ये चैलेंज देखा होगा, अगर देखा भी होगा तो मेरा भी देख लीजिएगा जरूर। आज से मेरी सिचुएशन वैसे होने वाली है, वेलकम मूवी में प्रेस साल वाली घुंघरू का कैरेक्टर मेरा होने वाला है। आज मेरे को सारी चीज़ अपनी मुंडी हिला हिला के ही ऐसे ऐसे करके इशारों में समझाना पड़ेगा। देखते हैं कब तक मैं अपनी मुंह को आज तो मम्मी बहुत खुश हो रही है। आज मम्मी के लिए बहुत अच्छा होने वाला है कि आज मैं बिल्कुल बोलूँगी नहीं, वरना मैं बोलती रहती हूँ चप करके। तो आज मम्मी मुझे कुछ भी बोल सकती है, तो मैं आज मम्मी को बोलूँगी नहीं, सिर्फ ओनली अपने एक्सप्रेशन एक्सप्रेस करके दिखाऊँगी कि मैं क्या बोलना चाह रही हूँ। 9:15 हो गया है, तो 9:30 बजे तक ये टास्क स्टार्ट करेंगे एंड नाइट के 9:30 बजे तक इसका एंड करेंगे। मेरा चैलेंज है जो पूरा कंप्लीट कर पाती हूँ, जो मैंने खुद से ही किया है। एंड चलो देखते हैं। 9:15 बजे ही स्टार्ट कर देती हूँ, वो जितना जल्दी स्टार्ट करूँगी उतना जल्दी ख़त्म होगा, क्योंकि बिना बोले तो नहीं रह पाऊँगी। सो मम्मी हंसी जा रही है, मन में मुस्कुराई जा रही है कि आज मैं नहीं बोलने वाली हूँ। तो देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग टू ऑल। और ये मेरा कैरम बोर्ड आ चुका है, अब हम खेलेंगे कैरम बोर्ड। अरे मेरे से तो बात कर लो, यूट्यूब फैमिली से बात करो। स्टैंड ले आओ, स्टैंड। इसके अंदर आपने इंट्रो कैसे दी? अब इंट्रो बोल दिया। गाइस अभी स्टैंड लगने जा रहा है, जो पक्ष है वो सेट करके दिखाऊंगा। ये क्या हो रहा है आपके स्टैंड की टांग टूट गई क्या? गजब बेइज्जती है। ये निकाल के मैं आपको बताऊंगा, पकड़ा दिया कौन कौन। काली कर गई है, ले बस कुछ बूंदी खा लो। देखो कितना स्लाइड कर रहा है। ये देखो, मैंने हल्का से टच करने में। सो फर्स्ट एंड योर्स। बाहर खेल रहा है और खेल रहा है। मैं खेल के फिर सो के फिर सो के फिर सो
गाइस गेम स्टार्ट हो चुकी है और ये देखो वही तो ऑटोमेटिक खिंच रहा है। गाइस अभी तुम्हारी दोनों कितने 2020 हो चुकी है। 2020 आ गई दोनों की। 2020 शुरू हो चुका है। आंटी धड़ाधड़ मार रही है। ओ भाई आंटी जिगजैग शॉट मत लगाओ, मेरे को हरा छोड़ोगी। मैं क्या अब इसमें बाजी लगी कौन जीतता है, इसको ले जाकर रानी, तो इसको तो तुम लेके। वेरी गुड वेरी गुड। कितना बना देगा? चलो गाइस ये देखो ये सब्जी है टिंडों की और साथ में 3 रोटियां दीदी खाएंगे। अरे भोंपू बदने वाला है। ये देखो बम्बू बम्बू तो ये दीदी कहते थे ऐसे में टिंडा, इसका बम्बू। मैंने बोला आपके सिर के पीछे टिंडा है। आंटी कहते ये बम्बू है बम्बू। पीछे से दबाते हैं आगे से निकलता है। अभी आपको और दीदी कह रहे हैं ये अंकल के बाल ये उजड़ी कहती है। इसमें कुछ नहीं उगता। ये देखो इन्होंने पैदा किया पानी का नया ब्रांड कोका कोला, रिसाइकल मी भी लिखा हुआ है। आइए पकौड़े खाइए आप लोग सब। जब से वो नहीं तो वाह बहुत टेस्टी है, लो खा लो अगर खा सकते हो तो। गाइस ये बन रहे हैं पकौड़े, मिक्स पकौड़े हैं, इसमें ग्रीन चिली भी है, अनियंस भी है और पोटैटोस भी है। और इधर साइड बाई साइड चाय रेडी हो रही है पकौड़ों के साथ पीने के लिए। पर आंटी की ये दिखा दो कलाकारी। आंटी ने कांच की बोतलों में कदे वो रखे हैं, पकौड़े रेडी हो चुके हैं, चाय भी रेडी हो चुकी है, ग्लासेस सज चुके हैं। ये नई ट्रिक है गाइस चाय डालने की। यहाँ पर ना ग्रेट हो तो कबूल करो। ये आपने ये ट्रिक कहाँ से सीखी? गूगल बाबा के आंटी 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 जैसे गाइस बेस्ट टेस्ट पकौड़े। गाइस चाय भी मजेदार है, आके पी लो अगर पीनी है तो। गाइस सभी पकौड़े खा चुके हैं हम और दीदी कर रहे हैं सफाई। ये देखो बर्तन सारे गंदे हो चुके हैं, बर्तन मान लो। फिर उसके बाद हम गाना लगाएंगे सिद्धू मूसेवाला के, क्योंकि वी बोथ आर फैंस ऑफ सिद्धू मूसेवाला। दीदी आप कुछ बोलना चाहोगे सिद्धू मूसेवाला के लिए? बोलो। ओ यार मैं कैसे भूल जाता हूँ, ये कुछ भी बोल नहीं सकते। शट यार, अगर इस बार बोल सकते ना, इन्होंने कहना था हमें अच्छा लगता है सिद्धू मूसेवाला इज द किंग, लेजेंड एंड द घोस्ट। आज का जो ये व्लॉग है ये आपको मतलब कि इसमें ज़्यादातर शूट्स मैंने किए, क्योंकि दीदी वो बोल नहीं सकते इसलिए ज़्यादा शूट्स मैं कर रहा हूँ।
सो फाइनली गाइस टाइम हो गया है 10 बजे, अभी 10 बजने में 5 मिनट है। सो 9:30 बजे तक मेरा चैलेंज था नहीं बोलने का, नो टॉकिंग ब्लॉगिंग। और मेरा चैलेंज हो गया है कंप्लीट। यस, चिंकी जो बोलेगा नहीं साला। तो गया 9:30 बजे तक था मेरा टास्क, तो मैंने 10 बजे तक भी कंट्रोल करके रखा। एंड मैं अभी जस्ट बर्तन धो के आई थी और मेरा मैं कब से सोची थी कि मैं जल्दी से बर्तन मलूँ और मैं जाके बोलूँ कैमरे के आगे, बिकॉज सुबह से मैं बोली नहीं बिल्कुल भी। तो मुझे बहुत अजीब सा लग रहा था, बिना बोले तो मैं रह नहीं पा रही थी। मेरे को लग रहा था कि मैं बीच में ब्रेक कर दूँ अपना चैनल, बट मैंने कहा नहीं यार, मैंने चैनल लिया है तो मैं इसको कंप्लीट करके ही मानूंगी। एंड मैं सच में कसम मैं बिल्कुल बोली नहीं हूँ। एंड आपको और आगे चैलेंज कौन से देखने हैं मुझे ये ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। सो मैं हो सका तो मैं उस चैलेंज को भी एक्सेप्ट करूँगी एंड करने की कोशिश करूँगी। सो आई होप आप लोग को पसंद आया हो ये मेरा चैनल ब्लॉग। सो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट कर देना। एंड चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब के बिना चैनल को मत जाइएगा एंड प्रेस द बेल बटन आइकन बिकॉज यू विल गेट नोटिफिकेशन ऑन माई न्यू ऑल्स वीडियो। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो गाइस, बाय।